अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। भुना हुआ कीमा अगर हम घर में बनाएं तो बहुत ही लजीज बनता है। तो आज हम उसी कीमे की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसका नाम है कीमा दो प्याज़ा। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमें कुकर में तेल ले लेना है। फिर हम उसमें स्लाइस प्याज ऐड करेंगे। मीडियम साइज की प्याज है तो एक प्याज लेंगे, बड़ी साइज की प्याज है तो आधी प्याज हमें इसमें ऐड करनी है। सबसे पहले जो है हमें प्याज को ब्राउन कर लेना है, क्योंकि जो कीमा है उसे हमें भगाना है प्याज के साथ। प्याज का कलर आप देख सकते हैं चेंज हो रहा है। कीमे को हमने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया था, बिल्कुल भी पानी नहीं है कीमे में। इसे हम ऐड कर देंगे। अच्छी तरीके से हमें इसे पका लेना है। इसे हम भगारना कहते हैं। कीमे को भगारना, गोश्त को भगारना, इस तरीके से हम इसे भगारते हैं। इसके बाद इसमें हम कटे हुए लहसुन ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे फ्लेवर अच्छा आने के लिए। इन सभी चीज़ों की अच्छे से हमें भुनाई करनी है। और आप देख सकते हैं कि मैंने अपना जो पानी है उसे छोड़ा है, क्योंकि हमने इसमें नमक ऐड किया है। तो पानी जो है इसको अच्छे से हमें खुश्क कर लेना है पकाते हुए। फिर उसके बाद कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। दालचीनी की लकड़ी, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, तेज पत्ते और अक्खा धनिया भी ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये जो हम कीमा बना रहे हैं इसमें हमने सारे खड़े मसालों का यूज़ किया है, तो इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही अमेजिंग बनता है। मतलब आपको ये रेसिपी तो ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। बहुत ही लजीज बनता है। सभी चीज़ों को अच्छे से हमें भूनना है। जो बुनाई है ना वो सबसे ज़्यादा मैटर करती है हमारे भुने हुए गोश्त में। ठीक है, तो इसे हम अच्छे से पका लेंगे। जो पानी है उसे हमें अच्छे से खुश्क कर लेना है, क्योंकि नमक डालने के बाद बहुत पानी छोड़ता है कीमा। देख सकते हैं आप, ऑलमोस्ट हमारा जो कीमा है वो अच्छी तरीके से सूख चुका है। फिर इसके बाद हम इसमें अदरक ऐड करेंगे, ज़ीरा ऐड करेंगे, अक्खा भुना हुआ ज़ीरा है ये। और फिर जो प्याज है वो ऐड करेंगे। एक बड़ी प्याज ले लेंगे समझ लीजिए, और 2 मीडियम साइज़ के टमाटर हमें इसमें ऐड कर लेना है। ध्यान रहे कीमे का पानी अच्छी तरीके से खुश्क हो जाएगा, उसके बाद ही हम इसमें प्याज और टमाटर ऐड करेंगे। ठीक है जी, बस सभी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है अभी। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे हम। सब चीज़ें जो हैं वो जब सीटी लेंगे तो सारी चीज़ें हमारी जो है वो गल जाएंगी अच्छी तरीके से। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इतना पानी हमें इसमें ऐड करना है बस कि जो हमारी चीज़ें हैं वो गीली हो जाएं। ज़्यादा पानी हमें नहीं ऐड करना है। आप देख सकते हैं मैंने कितना कम पानी इसमें ऐड किया है, जस्ट कि जो हमारा कीमा है वो अच्छी तरीके से गल जाए और जो भी चीज़ें हैं हमारी वो सब अच्छी तरीके से गल जाएं। आप देख सकते हैं पानी मैंने बहुत कम लिया है। और बस अब हम इसे फुल फ्लेम पे 1 सीटी, स्लो फ्लेम पे 2-3 सीटी 12 से 15 मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे। देख सकते हैं हमारा जो कीमा है वो कुछ इस तरीके का नज़र आ रहा है। गैस चालू हमने कर लिया है। इसकी हमें भुनाई करनी है। अब जो है हमें इसकी सिर्फ और सिर्फ भुनाई करनी है। ठीक है जी, अब हम इसमें अक्खी कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड करेंगे। 7 से 8 अक्खी कश्मीरी लाल मिर्ची है। इसे हमने कट कर लिया है, क्योंकि हमने लाल मिर्ची पाउडर नहीं ऐड किया है तो हम इसे ऐड करेंगे। 2 प्याज़ा जो गोश्त बनाते हैं, कीमा बनाते हैं, उसमें इसी मिर्चियों का इस्तेमाल किया जाता है। देख सकते हैं जो अब है हमारा कीमा ऑलमोस्ट 80% बन चुका है। अब जो मेन प्रोसेस है वो सिर्फ हमारी भुनाई है। भुना हुआ कीमा बहुत ही लजीज बनता है। जितना आप भुनाई करेंगे कीमा उतना अच्छा बनकर तैयार होगा। बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कीमा किस तरीके से धोना चाहिए।
बहुत बार स्मेल रह जाती है और ऐसा, तो हमें पहले कीमे को नॉर्मल पानी से छन्नी में धोना चाहिए। उसके बाद थोड़ा सा आटा डाल के अपने हाथ से मसल कर धो लेंगे तो जो स्मेल है, जो स्टिंग आती है, वो कीमे में से चली जाती है। और बहुत से लोग अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ करते हैं, कोई विनेगर से भी वॉश कर लेता है, तो कीमे की जो स्मेल है वो चली जाती है। आप ये तरीका यूज़ कर सकते हैं। अच्छी बुनाई करने के बाद जब पानी पूरी तरीके से खुश्क हो जाए और तेल अलग हो जाए तो फिर हम उसमें कोतमीर डालेंगे खुशबू आने के लिए और मिक्स कर लेंगे। गार्निश के लिए है हम अलग से कोतमीर ऊपर से ऐड करेंगे, गार्निशिंग के लिए ये हमने खुशबू के लिए ऐड की है। तो चलिए, हमारा कीमा बनकर तैयार है, हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे रोटी के साथ खाएं या इसे आप पराठों के साथ खाएं, बहुत ही लजीज बनता है। ज़रूर आप ये रेसिपी ट्राई करें, आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। Stay connected for more such videos. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.